हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर फ़ोन पर आवाज़ कट कट जा रही है, साफ बात नहीं हो पा रही है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर देखिए सभी ऐप्स रहते हैं वहाँ पर आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है। फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो फ़ोन वाला ऐप मिलेगा, इस ऐप को खोजना है और इस पर क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पर है, क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन है, फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। फिर देखिए यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर क्लियर डाटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। और ऐसा करने से आपका कोई नंबर भी डिलीट नहीं होगा। तो इतना कर लेने के बाद होम स्क्रीन पर आना है। अब आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। जो फ़ोन वाला ऐप है इस पर कुछ सेकंड के लिए टच करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है तो ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ से आप फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, जो कि मैंने अभी कर रखा है। फिर यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके यहाँ से क्लियर डाटा भी कर सकते हैं। तो गाइस जैसे ही इतना आप कर लेते हैं, अब आपको अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है, रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। इतना कर लेने के बाद अब आप कॉल पर बात कर सकते हैं। और गाइस कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। कभी कभी नेटवर्क सही नहीं रहता है तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो सही हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।